Hello, my dear students. How are you? I hope you all are fine. Now, welcome you once again in your science class. As you know better, in previous video, we have already started our lesson number 5, plants. Okay? In that video, we have discussed that how plants prepare their food. And now, our today's topic is how plants reproduce and the different types of reproduction. Okay, better? So, let us start. Yes, my dear students, our today's topic is reproduction in plants. Okay, reproduction word mein yahan pe two words hain. First is re, production means produce. Okay, re means again, production means produce karna, dubara se produce karna. Kaun produce karega yahan pe? Plant. Okay, kehta hai all living thing reproduce to maintain their race. वो अपनी अपनी रेसेस को, अपनी अपनी स्पीशीज को और उनका नंबर जो है अर्थ पे मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं? रिप्रोड्यूस करते हैं. और द प्रोसेस बाय विच अ लिविंग थिंग प्रोड्यूस, अब ये जो पूरा प्रोसेस है, जिस प्रोसेस के जरिए लिविंग थिंग क्या करता है, प्रोड्यूस करता है मोर ऑफ इट्स ऑन काइंड, अपनी ही तरह के और ऑर्गेनिज्म को वो जब प्रोड्यूस करता है तो उसको हम क्या कहते हैं? रिप्रोडक्शन. व्हाट वी कॉल इट? We call this process reproduction. Next आता है, now these the types of reproduction. अब reproduction करते कैसे हैं? It is of two type. Number one, reproduction through seeds. First जो मेरा method है वो है by seeds, and the second method is by the different parts of plant. कि हम plant के ही different different parts को use करते हैं और उससे फिर हम नया प्लांट ग्रो करते हैं. आपने भी देखा होगा कभी जब आपको प्लांट ग्रो करना है तो आप क्या करते हो, समटाइम तो आप उसके आप सीड्स को यूज करते हो, आप उनको सॉइल में डालते हो तो नया प्लांट ग्रो होता है. और समटाइम्स हम क्या करते हैं, प्लांट का ही कोई पार्ट हम यूज कर लेते हैं, ठीक है, जिससे फिर आप नया प्लांट ग्रो करा पाते हो. फॉर एग्जाम्पल अंडरग्राउंड स्टेम का एग्जाम्पल है आपका पोटैटो, स्टेम कटिंग हो गया जैसे आपका रोज, ठीक है, रूट एंड लीफ. तो दीज आर द two methods of reproduction. Okay, so first of all we will start from reproduction through seeds. Yes dear students, now let us discuss our first method, reproduction through seeds. As the name indicate, yahan pe reproduction kiske through ho rahi hai? Seeds ke through. Aur hamare jo seeds hain, where these seeds are present, these are present inside the fruit. Okay, the seeds of a plant develop inside the fruit. वो fruit के अंदर ही develop होते हैं. As the fruit ripens, जैसे जैसे हमारे fruits पक जाते हैं तो इनके seeds भी क्या हो जाते हैं? Become mature. वो भी क्या हो जाते हैं? Mature. यानी कि वो भी बड़े बड़े होने लगते हैं. These seeds get dispersed और फिर यही seeds बाद में dispersed हो जाते हैं. Dispersed means they will move from one place to another place through the various agents like air, water, insects and human beings. Okay, means with the help of air, the seeds will travel. The lighter seeds होते हैं, बहुत हल्के seeds होते हैं, they will move with the help of air from one place to another place. And some seeds are dispersed with the help of water. Okay, and some seeds are dispersed with the help of insects and some are being by ह्यूमन बींग्स. अब कहता है ट्रैवल तो हो गए, ठीक है, वो एक जगह से उड़ के दूसरी जगह पे चले भी गए, ट्रैवल भी हो गए, डिस्पर्स भी हो गए, और जाकर के कहाँ गिर जाते हैं फिर वो? सॉयल में. ओके, बट इट इज नॉट नेसेसरी कि ऑल द सीड्स विच आर ड्रॉप ऑन द सॉयल दे विल ग्रो इन टू द न्यू प्लांट. कहता है ये नेसेसरी नहीं है, ठीक है, ये नेसेसरी नहीं है कि जितने सीड्स आपके सॉयल में गिरे हैं, ठीक है, वो सारे के सारे सीड्स जो हैं वो न्यू प्लांट में ग्रो करेंगे. ओके, इट इज नॉट नेसेसरी बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन द फेवरेबल कंडीशंस. इफ द सीड्स विल गेट फेवरेबल कंडीशंस लाइक एयर, वाटर, सोयल एंड प्रॉपर टेम्परेचर, ओनली देन दे विल ग्रो टू फॉर्म न्यू प्लांट. मीन्स अगर हमारे सीड्स को फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी, लाइक प्रॉपर एयर मिलेगी, टेम्परेचर मिलेगा, वाटर मिलेगा, तो ही वो न्यू प्लांट में ग्रो कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं. ओके, और जिन सीड्स को, दो सीड्स विच विल नॉट
get favorable conditions. जिनको favorable conditions नहीं मिलेगी, they will die. Got my point here? Now next topic is structure of the seed. कि seed का जो है structure कैसा है? तो कहता है take some gram or bean seeds. Okay, आप कुछ gram चने और बीन के सीड्स ले लीजिए, उनको आप सोक करिए, भिगो के रखिए 10 to 12 hours इन वाटर. नाउ पिक अप वन सीड. आफ्टर दैट कहते हैं आप क्या करेंगे, एक सीड को पिक करेंगे एंड ऑब्जर्व इट्स स्ट्रक्चर्स केयरफुली, और केयरफुली उसके स्ट्रक्चर को आप क्या करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे. क्लियर माय डियर स्टूडेंट्स? फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू डू, आपको कुछ ग्राम और बीन सीड्स लेने हैं, उनको सोक करना है 10 to 12 hours के लिए. आफ्टर दैट कहता आप एक सीड को पिक करिए और उसके स्ट्रक्चर को केयरफुली ऑब्जर्व करिए. ओके माय डियर स्टूडेंट्स, हियर आई हैविंग सम सीड्स, ग्राम सीड्स, ओके, एंड सम बीन सीड्स. नाउ लुक एट द स्ट्रक्चर ऑफ दीज सीड्स केयरफुली. ओके, लुक एट द स्ट्रक्चर ऑफ दीज सीड्स केयरफुली, आप इनका स्ट्रक्चर जो है उसको केयरफुली ऑब्जर्व करेंगे. ओके, हमने इसको क्या किया हुआ है, सोक करके इनको सोक किया हुआ है और अब हम इनके स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करेंगे. तो कहते हैं आप ये देखिए, आप ये मेरा एक ग्राम सीड है, यहाँ पे आप ऑब्जर्व किए, यहाँ पे क्या है, एक छोटा सा आपको क्या नजर आ रहा है, ये होल, इज इट विजिबल टू यू? यहाँ पे एक छोटा सा होल आपको नजर आ रहा है. लुक एट हियर, हियर ऑल्सो अ स्मॉल होल इज विजिबल टू यू. दिख रहा है आपको, छोटा सा एक होल नजर आ रहा होगा बेटा आपको, ये देखिए बहुत अच्छे से नजर आ रहा है, छोटा सा होल. एंड दिस होल गैप ग्राम सीड हो गया, ऐसे ही एक होल हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे भी, आपके जो ग्राम सीड्स हैं इसके अंदर भी हम देख लेते हैं, ये बीन सीड्स हैं इसके अंदर भी हम ऑब्जर्व करते हैं. ये देखिए, ये दिखाई दे रहा है ना, बीन सीड्स के अंदर भी. तो कहता है तो दीज स्मॉल होल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन द ग्राम एंड द बीन सीड्स नोन एज माइक्रोपाई. वट वी कॉल दी स्ट्रक्चर, माइक्रोपाई. ये जो स्मॉल होल है प्रेजेंट इन द ग्राम और द सीड्स, ठीक है, द स्मॉल होल प्रेजेंट इन द ग्राम और द बीन सीड्स इज, इट इज नोन एज माइक्रोपाई. एंड वॉज इट, वट इज इट्स फंक्शन, इसका फंक्शन क्या है, वट इट्स फंक्शन, इसका फंक्शन क्या है बेटा, इट अलाउ वाटर टू एंटर इन साइड इट. आपने देखा होगा अपने घर में भी, जब कभी आपकी मम्मा ग्राम सीड्स को चने वगैरह बनाने होते हैं तो वो रात को भिगो के रख देते हैं, तो जब वो रात को भिगोती हैं उनको सोक करती हैं, एट दैट टाइम देयर साइज इज स्मॉल, एट दैट टाइम उनका साइज क्या होता है, छोटा होता है. लेकिन जब आप उनको सोक कर देते हो तो उनका साइज कैसा हो जाता है, बड़ा हो जाता है. क्यों? बिकॉज दिस होल विच इज नोन एज माइक्रोपाइल, इट अलाउज वॉटर टू एंटर इन साइड इट. ये क्या करता है, वॉटर को अपने अंदर एंटर करने देता है. अंडरस्टूड? कि दिस माइक्रोपाइल अलाउज वॉटर टू एंटर इन साइड द सीड. क्लियर बेटा? अभी आपने देखा माइक्रोपाइल. ओके, नाउ आई टोल्ड यू अबाउट माइक्रोपाइल. माइक्रोपाइल इज वॉट, इट इज द स्मॉल होल प्रेजेंट इन द ग्राम सीड और द बीन सीड दैट अलाउज वाटर टू एंटर इट. ओके, क्लियर हो गया ना आपको, कि यहाँ पे ये छोटा सा होल प्रेजेंट होता है दैट अलाउ वाटर टू एंटर इट. नाउ नेक्स्ट आता है, अब ये हमारे जो सीड्स हैं, ठीक है, दीज आर कवर्ड बाय अ लेयर दैट इज कॉल्ड सीड कोट. ओके, दैट इज कॉल्ड सीड कोट. क्लियर? दिखाती हूँ मैं आपको. सपोज आई हैव टेकन दिस बीन, अब ये देखिए मैंने ये लिया है. ओके, आई हैव टेकन दिस, अब इसके ऊपर क्या है, एक छोटी सी पतली सी ये एक लेयर है. अगर हम इसको रिमूव कर देते हैं, देखिए मैं इसको रिमूव कर रही हूँ लाइक दिस, ये एक लेयर मैंने इसके ऊपर से रिमूव की है. जब आप बॉयल करते हो कई बार, और अगर आप ज़्यादा बॉयलिंग होने की वजह से कई बार क्या होता है, ये खुद भी बाहर निकल आती है. ठीक है, तो इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, सीड कोट. ओके, तो ये क्या है, एक आउटर लेयर है जिसने सीड को कवर किया हुआ है. ओके, एंड दैट इज नोन एज सीड कोट. और इस सीड कोट के अंदर, ये तो हो गया सीड कोट, अगर आप बीन का देखना चाहते हो, ये तो मैंने आपको ग्राम का दिखा दिया, ऐसे ही देखिए ये मैंने रिमूव कर दिया,
ठीक है, इसको हम पूरा रिमूव कर लेते हैं। अगर आप ये देखें इसके अंदर का कलर, ये ऊपर की जो कवरिंग है ये सीड कोट है। अब इसके अंदर हम इसको और भी पूरा रिमूव कर लेते हैं बेटा। यस, ट्राई कीजिए आप भी। ये देखिए दिख रहा है, ये जो ऊपर की कवरिंग है, यस दिस कवरिंग, ये जो आपकी ऊपर की कवरिंग है, इस कवरिंग को आप क्या कहते हैं, सीड कोट। ये वाली जो हमारी कवरिंग है बेटा, इसको आप क्या कहेंगे, सीड कोट। और अंदर का जो हमारा है उसको हम क्या कहते हैं फिर, अब सीड कोट हटाने के बाद, ये मेरा देखिए जो आपका ग्राम है ये कैसा हो गया है, दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, हो गया दो पार्ट्स में डिवाइड। और इन दोनों पार्ट्स को हम क्या कहते हैं, कॉटिलेडन। क्या कहेंगे इन दोनों पार्ट्स को हम, कॉटिलेडन। क्लियर, इन दोनों को हम क्या कहेंगे, कॉटिलेडन। और कॉटिलेडन के अंदर फिर क्या होता है, स्मॉल बेबी प्लांट जो है वो इसके अंदर स्टोर होता है। आप देख सकते हैं ये वाला जो एरिया है, दिस इज ओके, ये क्या है आपका स्मॉल बेबी प्लांट। ये दोनों जो है मेरे, ये क्या है, व्हाट आर दीज, दीज आर द कॉटिलेडन। ओके, ये मेरा क्या था, सीड कोट। ओके, और इसके अंदर जो मैंने होल आपको दिखाया था, दैट इज नोन एज द माइक्रोपाइल। यस, अभी आपने माइक्रोपाइल देख लिया, ठीक है, और आपने देखा सीड कोट। अभी आप देख सकते हैं जो आपको मेरी सीडलिंग बताई है, देखो इसमें राजमा इस वाले बीन में बहुत अच्छे से विजिबल है। ये देखिए स्मॉल सा छोटा सा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, दिख रहा है, दैट इज कॉल्ड सी स्मॉल कॉटिलेडन। ये वाले जो आपको दिख रहा है इनको हम क्या कहते हैं, स्मॉल बेबी प्लांट, ये जो आपका है। और ये जो दो हमारे जो स्ट्रक्चर्स हैं, दीज आर नोन एज कॉटिलेडन, इनको आप क्या कहेंगे बेटा, कॉटिलेडन। व्हाट आर दीज, दीज आर, दीज टू आर द कॉटिलेडन, दीज टू आर द कॉटिलेडन्स। ये मेरे दोनों क्या है, कॉटिलेडन्स हैं, ये ग्राम सीड के, ये बीन सीड के, और ये इनका क्या है, सीड कोट। बेटा अवर नेक्स्ट टॉपिक इज ग्रोथ ऑफ द प्लांट। एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि प्लांट को ग्रो करने के लिए, प्लांट की ग्रोथ के लिए उसकी जो फेवरेबल कंडीशंस हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं। तो फेवरेबल कंडीशंस में क्या इम्पॉर्टेंट हैं, क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, एयर, वाटर, टेम्परेचर, ठीक है, इन एप्रोप्रिएट अमाउंट। एप्रोप्रिएट अमाउंट मतलब करेक्ट अमाउंट में, एयर, वाटर और टेम्परेचर, इट शुड बी एप्रोप्रिएट। अगर ये अप्रोप्रिएट होगा तभी आपकी वीडियो जो, तभी जो आपका सीड्स है वो ग्रो कर पाएंगे। अगर आपका टेम्परेचर हाई होगा या अगर आपका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कोल्ड होगा, ठंडा होगा, तो सीड्स हमारे प्रॉपरली ग्रो नहीं करेंगे इनटू द प्लांट। क्लियर, द नेक्स्ट टॉपिक इज सीड जर्मिनेशन। सीड जर्मिनेशन क्या है, द प्रोसेस बाय विच अ सीड ग्रो एंड डेवलप इन टू अ सीडलिंग। ओके, कि वो पूरा प्रोसेस जिसमें एक सीड ग्रो करता है और वो फिर डेवलप होता है सीडलिंग में, सीडलिंग मतलब एक यंग प्लांट में, उस पूरे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, सीड जर्मिनेशन। क्लियर, ओके बेटा, हियर इज द प्रोसेस ऑफ सीड जर्मिनेशन एंड द डिफरेंट स्टेजेस ऑफ सीड जर्मिनेशन। आप देखेंगे यहाँ पे पिक्चर में, सबसे पहले हमारे पास क्या है, एक सीड है, ठीक है, जिसको कि हमने क्या किया हुआ है, सोयल में बरी कर दिया है, हमने इसको सोयल में दबा दिया है, ठीक है। आफ्टर सम टाइम क्या होगा, इस बीन सीड में से क्या निकलेगी, छोटी सी रूट निकलेगी, ठीक है, क्या निकलेगा, एक छोटा सा बाहर ये निकलेगा जो बेबी प्लांट को ग्रो करने के लिए है। देन फिर फ्यू डेज के बाद, जैसे अब ये स्प्राउट्स होते हैं ना, आपने देखा होगा, आप स्प्राउट्स अगर आप भीगे हुए जो आपके, अगर आपके जो सोक्ड सीड्स हैं, अगर आप उनको ऐसे ही एज इट इज रख दीजिए थोड़े टाइम के लिए, तो उनमें से कुछ ग्रीन ग्रीन कलर का या वाइट कलर का बाहर निकल आता है, तो वो हम जिसको बोलते हैं स्प्राउट्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका स्प्राउट्स की फॉर्म में, पहले सिंपल सीड है, आफ्टर 2-3 डेज यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये स्प्राउट, फिर ये स्प्राउट जो है आपका ये और बड़ा होता जाएगा, ग्रो करता जाएगा, ठीक है, इस तरह से ये ग्रो करेगा, इसके टू पार्ट्स में ये डिवाइड हो जाएगा। तो इसका जो लोअर पार्ट है, ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे, रेडिकल, एंड इट विल फॉर्म रूट। और जो इसका अपर पोर्शन है, ओके, फिर ये और ग्रो करेगा एंड ये अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, एंड इसको फिर हम क्या कहते हैं, प्लूम्यूल।
जो लोअर डायरेक्शन की तरफ मूव करेगा डेट इज कॉल्ड रेडिकल एंड इट विल फॉर्म रूट. ये रूट्स बनाएगा और हमारा जो ये अपर पोर्शन की तरफ जो ऊपर की तरफ मूव कर रहा है फॉरवर्ड डायरेक्शन में अपवर्ड डायरेक्शन में जो मूव कर रहा है इसको हम क्या कहते हैं प्लूम्यूल. एंड ये प्लूम्यूल जो है फर्दर हमारा शूट में डेवलप होगा एंड फर्दर ऑन फिर वो किस में डेवलप हो जाएगा यंग प्लांट. आई होप ये आपको समझ आ गया होगा. इट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और आपको इस डायग्राम की भी प्रैक्टिस करनी है. ओके माई डियर. यस स्टूडेंट्स, नाउ हियर इज एन एक्टिविटी टू शो दैट विच आर द फेवरेबल कंडीशंस और विच आर द नेसेसरी कंडीशंस फॉर द germination of seed. For this activity, we have to take some seeds of gram or moong dal. Okay, आप moong dal ले लीजिए या gram ले लीजिए, gram seeds ले लीजिए और four आप क्या कर लेंगे, bowl ले लेंगे या four glasses ले लेंगे. Okay, after that, what you have to do? In first class, you have to keep the seeds on moist cotton at room temperature. First bowl में आपको क्या करना है, सीड्स को रखना है मॉइस्ट कॉटन यानी कि गीली कॉटन पे रूम टेम्परेचर पे. क्लियर. सेकंड जो बाउल है उसमें आपको सीड्स को रखना है विदाउट वाटर एट रूम टेम्परेचर. रूम टेम्परेचर पे रखना है लेकिन बिना पानी के. थर्ड में आप रखेंगे डिश, एक बाउल में सीड्स को डाल देंगे एंड कंप्लीटली फिल्ड विद द वाटर एट रूम टेम्परेचर पे रहेगा वो भी, लेकिन उसमें फुल्ली पानी आप फिल कर देंगे. एंड जो डी आएगा इसमें आपका क्या आएगा, ये वाला जो हमारा बाउल है बॉल है इसको आप क्या करेंगे, मॉइस्ट कॉटन पे रखेंगे लेकिन रेफ्रिजरेटर में या फिर आइस बॉक्स में. ओके, टू थ्री डेज के लिए आप इनको ऐसे अलग अलग जगह पे इस तरीके से आप इनको रखेंगे. एंड व्हाट विल यू सी आफ्टर फोर फाइव डेज. आफ्टर फोर फाइव डेज वी विल ऑब्जर्व दैट. तो इसमें बता रहा है कि आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि सीड्स प्रेजेंट इन द ग्लास डिशेस बी सी एंड डी हैव नॉट जर्मिनेटेड. कि बी सी और डी इन तीनों बाउल्स में आपके जो सीड्स हैं उनके अंदर जर्मिनेशन नहीं हुई है, लेकिन जो आपका बॉल ए है इसके अंदर जर्मिनेशन हो गई है. कैन यू टेल मी व्हाई. आई हैव टोल्ड यू कि थ्री बेसिक कंडीशंस हैं, थ्री बेसिक चीजें हैं जो हमारी विच वी रिक्वायर्ड फॉर द सीड जर्मिनेशन. क्या क्या था, एयर, वाटर एंड टेम्परेचर. सो लेट अस सी कि यहाँ पे क्या क्या चीजें अवेलेबल हैं और क्या चीज एब्सेंट है. फर्स्ट वाला हमने कहा कि ए में सिर्फ जर्मिनेशन हुई क्योंकि ए में देखो मॉइस्ट कॉटन थी. मॉइस्ट कॉटन का मतलब है कि वो गीली कॉटन है, गीला है, रूम टेम्परेचर पे है तो टेम्परेचर भी अवेलेबल है और एयर भी है, तीनों कंडीशंस प्रेजेंट है, डैट्स वाई ये सीड जर्मिनेट कर गए. सेकंड वाले में आपका वाटर, हमने देखा विदाउट वाटर तो यहां पे वाटर एब्सेंट हो गया यानी कि एक कंडीशन हमारी कम हो गई तो इसलिए यहां पे सीड जर्मिनेट नहीं करेंगे. थर्ड में हमने बोला कीप द सीड्स इन डिश कंप्लीटली फिल्ड विद वाटर. यहां पे वाटर है, रूम टेम्परेचर है बट सीड्स का कॉन्टेक्ट नहीं है एयर के साथ क्योंकि वो फुल्ली तरह से किस में है, पानी में है, तो इसलिए यहाँ पे भी आपके सीड्स जो है वो जर्मिनेट नहीं होंगे. लास्ट वाले में मॉइस्ट कॉटन है, एयर भी है, लेकिन सबसे जरूरी प्रॉब्लम क्या है, टेम्परेचर, क्योंकि आपने उसको आइस बॉक्स में रखा है या रेफ्रिजरेटर में रखा है तो इन दैट केस सीड विल नॉट जर्मिनेट. ओके, तो आई थिंक आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा आज का. हमने क्या क्या डिस्कस किया बेटा, हमने क्या क्या डिस्कस किया आज, स्ट्रक्चर ऑफ सीड, फिर हमने डिस्कस किया कि हमारी फेवरेबल कंडीशंस कौन सी हैं, प्रोसेस ऑफ सीड जर्मिनेशन, ठीक है, स्टेजेस ऑफ सीड जर्मिनेशन इन सीड. तो आई थिंक आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा. एंड माय डियर स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी डाउट एनी क्वेरी देन यू कैन कॉन्टैक्ट मी एंड कॉल मी. थैंक यू.